वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ वायरल फीवर के लिए काढ़ा। ये बहुत ही असरदार है। जब या मौसम चेंज होने लगे तब ये काढ़ा बना के अपने फैमिली के लिए बना सकती हैं। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्या चाहिए हमें। काढ़ा बनाने के लिए मैंने लिया है तुलसी का पत्ता, ये है हरी सिंगार का पत्ता या तो परिजात के पत्ते, आधा चम्मच जीरा, 2 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और ये है दालचीनी, अजवाइन 1/4 चम्मच और सेंधा नमक है 1/4 चम्मच, तेज पत्ते 2 है मैंने तोड़ लिया है, अदरक है, लौंग 5 से 7, काली मिर्च है आधा चम्मच और ये चक्री फूल है या स्टार अनीस, इन सभी को, और गुड़ है। अब मैं पहले से भगोने में पानी चढ़ा के रख दिया है, वो गर्म हो गया है। अब एक एक करके मैं सारी चीज़ें इसमें डालूंगी। तुलसी पत्ते, परिजात के पत्ते, जीरा, दालचीनी, बड़ी इलायची, अजवाइन, सेंधा नमक, तेज़पत्ता, हल्दी, इन सभी चीज़ों को डालेंगे और अदरक, काली मिर्च और लौंग को कूट लेंगे, उसके बाद डालेंगे। कूटा हुआ अदरक और लौंग, काली मिर्च भी अब डाल देंगे। गुड़ को जब ये थोड़ा सा पक जाएगा तब डालना है, तब तक के लिए इसे ऐसे ही उबालें, ये जब तक आधा ना हो जाए तब तक इसे पकाना है। काढ़ा उबलना स्टार्ट हो गया है, इसे इसी तरह से उबालना है। ये जब थोड़ी देर उबलने लगे, उबालना, अब ये उबलना स्टार्ट हो गया है। अब मैं इसमें गुड़ भी डाल दूंगी। ये जो काढ़ा है, आप कभी भी जब आपको बुखार हो, सर्दी जुकाम हो, वायरल फीवर हो तो आप इसे ज़रूर पिएं, आपको ज़रूर इससे लाभ मिलेगा। काढ़ा बन गया है, ये पक के आधा हो गया है। अब ये पीने के लिए तैयार है। काढ़ा बन गया है, इसे मैंने कप में निकाल लिया है। आप लोग भी इसे एक बार ज़रूर बनाएं और ट्राई करें। ये वायरल फीवर के लिए बहुत ही लाभकारी है।